अजनबी मोबाइल एंड रिपेयरिंग सेंटर पर आप आ सकते हैं। उच्च क्वालिटी की मोबाइल एंड रिपेयरिंग एंड कॉम्बो आप लगवा सकते हैं, खरीद सकते हैं। यहाँ पे हर प्रकार के मोबाइल आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, जिस पे लोन EMI वगैरह भी कर सकते हैं, जैसे कि बुफर वगैरह सब पे EMI पे आप बजाज ई-कॉम वगैरह सब पे आप फाइनेंस करवा सकते हैं। और जैसे कि सिम वगैरह भी आप ले सकते हैं। बिल्कुल उच्च क्वालिटी की यहाँ पे मोबाइल वगैरह मिलते हैं। देखिए आप इतना अच्छा देख सकते हैं कि आप कहीं भी नहीं मिलेंगे, इतने सस्ते टिकाऊ मोबाइल आपको अजनबी मोबाइल पॉइंट पे मिलेंगे। दोस्तों गाइस, आप पधारे, विजिट करें, देखें, पसंद करें और खरीदें। जय हिंद, जय भारत।